उठ जाओ, सुबह हो गई मामू। उठ जा, अलार्म की तरह चाचा बजाएगा। हाँ, अब हुई ना सुबह। आज का दिन बहुत अच्छा होगा। मेरे सिंह तो अभी से डिंग डोंग कर रहे हैं। हे पैको, पैको उर्फ पक्या। छोटे, इस बड़े दिन के लिए एक्साइटेड हो? एक्साइटेड? वो तो मैं पहले हुआ करता था। सुनो, मेरे पास एक बुरी खबर है। अपनी जबान पर ताला लगा। आज बुरी खबर की नो एंट्री है छोटे, क्योंकि आज है फ्लावर फेस्टिवल डे, साल का सबसे मस्त फूल दिन। हाँ, मैं यही कहना चाहता था कि इस साल टाइम प्लीज। ओ मरिया रानी, क्या तुम अपने पंख फैलाना चाहती हो? अरे रुको रुको, मैंने अभी अभी भौंक भौंक के इन मुर्गियों को पकड़ा है। फुर! मरिया, मरु, मरिया! वाह, मुबारक हो बड़े। अब मरियम मुर्ग मसल्लम बन के लौटेगी। तुम एक दिन बहुत ऊपर तक जाओगी। किसने कहा कि मुर्गियां उड़ नहीं सकती? अरे कुदरत का कानून।